ये घायल बंदर नदी को पार करने की कोशिश में लगभग नदी के बीच में ही फंस गया था। तभी एक भले आदमी ने उसे पीछे से पकड़कर नाव पर खींचने की कोशिश करी, मगर बंदर आदमी के अच्छे इरादों को समझ नहीं पाया और आदमी की पकड़ से छूटने की कोशिश करने लगा। लेकिन आदमी ने हार नहीं मानी और उसे पकड़कर पानी से बाहर निकाल लिया। हालांकि बंदर अभी भी डरा हुआ था और लगातार आदमी से लड़ना चाह रहा था, मगर थोड़े ही समय में बोट नदी के किनारे तक पहुंच चुकी थी, जहां आदमी ने अपने प्यारे दोस्त को जंगल की ओर छोड़ा और आखिरी बार